بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم محترم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تکبیر اسٹوڈیو سے تکبیر ٹی وی کے اسٹوڈیو سے تکبیر اسپیشل کے ساتھ آپ کا میزبان سید ظفر اللہ شاہ حاضر خدمت ہے ناظرین کرام یہ دنیا امتحان گاہ ہے انسان کو یہاں بھیجا گیا اس کے اوپر رب العالمین نے ہدایت کے لیے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا اس کائنات میں رہنمائی ہوتی رہی یہ سلسلہ لیل و نہار چلتا رہا اور آج الحمدللہ اہل اسلام اس نور سے اپنے قلب و باطن کو منور کیے بیٹھے ہیں لیکن انسان کو ایسے اہل علم اور دانشور حضرات کی ضرورت رہتی ہے جو ان کے فکر اور ان کی نقطۂ نظر کی اصلاح کرتے رہیں آج ہماری خوش قسمتی کہ تکبیر ٹی وی کے اسٹوڈیو میں ایک دانشور جو پیر طریقت بھی ہیں مدرس بھی ہیں محقق بھی ہیں ادیب بھی ہیں خطیب بھی ہیں میری مراد دنیا تصوف کے عظیم رہنما حضرت پیر طریقت علامہ ڈاکٹر ساجد الرحمان صاحب آپ سجادہ نشین ہیں آستانہ عالیہ نقشبندیہ مجدیہ یعقوبیہ بگہار شریف کے وائس پریزیڈنٹ ہیں ایڈمنسٹریٹر انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد ڈائریکٹر جنرل ہیں دعویٰ اکیڈمی کے اور عظیم الشان مسجد فیصل مسجد کے آپ خطیب ہیں آئیے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں السلام علیکم بہت شکریہ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ علماء کرام کا یہ حسین پینل جو ڈاکٹر صاحب کے ساتھ تشریف فرما ہے اور ہمارے ساتھ ہال میں بھی کچھ آپ تشریف فرما ہیں ناظرین کرام آج تکبیر ٹی وی کی خوش قسمتی کہ ڈاکٹر صاحب برطانیہ کے دورے پر تشریف لائے ہم نے گزارش کی کہ ڈاکٹر صاحب وقت دیجئے آپ نے شفقت فرمائی آپ نباز بھی ہیں اور ملت کے جو اس وقت مسائل ہیں ان پر بھی آپ کی نگاہ ہے اور فقط مسائل ہی نہیں بلکہ ان کے علاج کے لیے اس وقت برطانیہ عالمی سطح پر جو اس وقت مسائل ہیں اور ان کا حل کیا ہے ڈاکٹر صاحب اکثر ان پر کلام فرماتے رہتے ہیں آج میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب کے افکار سے ہم اپنے جو ہے وہ قلب و باطن کو منور بھی کریں اور اس وقت کا انسان جو اضطراب کی کیفیت میں ہے سکون چاہتا ہے اطمینان چاہتا ہے تو ڈاکٹر صاحب کا کلام سنتے ہیں اور جو ہی آپ کی گفتگو آپ کا پیغام ختم ہوگا تو پھر علماء کرام کا پینل بھی آپ سے سوال کرے گا اور آپ حضرات کے لیے بھی ٹیلی فون لائنز کھلی ہوں گی اور آج جو ہے ہم چاہیں گے کہ آپ بھی ڈاکٹر صاحب سے پوچھ سکتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی صاحب نظر ہیں اپنے کلام سے ہمیں ضرور فائدہ پہنچائیں گے تو میں قبلہ ڈاکٹر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے کلام کا آغاز فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین میں انتہائی شکر گزار ہوں تکبیر چینل کی مجلس منتظمہ کا شاہ صاحب بالخصوص آپ کا بات نوازش آپ نے میری یہ عزت افزائی فرمائی اور اس پر مستزاد کہ یہ جید علماء کرام یہاں تشریف فرما ہے یہ میرے لیے بہت ہی اعزاز کی بات ہے افتخار کی بات ہے کہ میں ان علماء کی موجودگی میں اپنی معروضات پیش کروں اور ان کی شفقت ہے کہ انہوں نے ذرہ نوازی فرمائی اور مجھ جیسے
नाकिसुल इल्म कि इस तरह तशरीफ़ लाकर पज़ीराई फरमाई। मैं दिल से तमाम हजरात के लिए ममनून करम हूँ। शाह साहब, आपने अपनी गुफ्तगू में ही इरशाद फरमाया कि आज का इंसान एक इज़्तिराबी कैफियत में मुबतला है, लेकिन मैं इसको ज़रा थोड़ा सा महदूद करना चाहता हूँ। मैं अपनी गुफ्तगू को महदूद रखूँगा उम्मत मुस्लिमा तक। गुजारिश ये है कि मुसलमानों ने बहुत उरूज देखा है। सैयदना फारूक आजम का जमाना ही था जब साहिल बलूचिस्तान तक मुसलमानों के घोड़ों की टापों की आवाज सुनाई देती थी और उधर वस्ती एशियाई रियासतों तक इस्लाम का दायरा वसीतर होता चला जा रहा था। और इस हकीकत से मफर मुमकिन नहीं और कोई भी बालिग नज़र मुअर्रिख इसका इनकार नहीं कर सकता कि मुसलमानों ने इंतहाई तेज़ी के साथ और जुरत व इस्तिकामत के साथ ममलिकत इस्लामिया की हुदूद को वसअत दी। बदकिस्मती से आज हम दौरे इदबार से गुजर रहे। आज हम या तो मुसलमानों की कामयाबी के और अजमत रफ्ता और शौकत पारीना के किस्से बयान करते हैं और उस पर फरहा और नाजा हैं, होना चाहिए। हर कौम जिसका माजी ताबनाक हो वो फख्र किया करती है, फख्र करना उसका हक है। लेकिन साथ ही हम आज एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं कि अपने हालात का मरसिया भी पड़ रहे हैं, अपने हालात पर नोहक नाम भी हैं, क्योंकि तारीख के इंतहाई मुश्किल तरीन दौर से हम गुजर रहे हैं। देखिए, कौमें किसी एक जहत में जवाल पजीर होती हैं, सियासी तौर पर जवाल पजीर हो जाती हैं, कभी मुआशी तौर पर जवाल पजीर हो जाती हैं, कभी उन्हें तहजीबी शिकस्त व रेख्त का सामना करना पड़ता है। लेकिन उम्मत मुस्लिमा आज जिस दौर से गुजर रही है उसका अलबिया ये है कि तहजीब व सकाफत हो या मुसलमानों की मुआशी कैफियत हो या मुसलमानों की सियासी सूरत हाल, हर पहलू से हमें ये तस्लीम करने में कोई तामुल नहीं करना चाहिए कि हम दौरे जवाल से गुजर रहे। और कोई कौम उस वक्त तक अपने जवाल को उरूज से नहीं बदल सकती और अपनी अजमत रफ्ता और शौकत पारीना को आवाज़ नहीं दे सकती जब तक कि वो उरूज के असबाब तलाश न करे कि क्या वजूहात थी कि हमें उरूज हासिल हुआ, वो कौन से असबाब थे कि जिनकी वजह से हमारे मुकद्दर का सितारा चमका। और फिर उसे गौर करना पड़ता है उन हालात व वाकयात पर, उन असबाब व इलल पर जिनकी वजह से उसे जवाल आया, उसके इक्तदार का सूरज डूबा, उसका उरूज खत्म हुआ और जवाल की कैफियत से उसे दो चार होना पड़ा। इस वक्त जो मुसलमान मुअर्रिख हैं या मुसलमान दानिशवर वीएन रखने वाले लोग, वो मुख्तलिफ एंगल्स से इस बात पर गौर व फिक्र कर रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं और उसकी मुख्तलिफ वजूहात बयान करते हैं। और बिलाशुबा उनमें से हर वजह एक माकूल वजह, कोई इसको राबताकारी का फुकदान समझते हैं कि हम दीगर कौमों के साथ जिस तरह के हमारा राबता उस्तवार होना चाहिए था वो नहीं रहा और हमें सियासी तौर पर तन्हाई का सामना करना पड़ रहा है। कोई कहते हैं कि माशी तौर पर
हम अपने ज़खायर को सही तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सके और उनका अदम इस्तेमाल हो या गलत इस्तेमाल हो, वो हमारी मुआशी बदहाली का एक बड़ा सबब बन गया है। और नकाली की वजह से, और फिर ख़ास तौर पर बर्रे सगीर का जो इलाका, और ये जो बाज़ अरब के हिस्से भी जो बड़े अरसे तक एक कॉलोनियाँ बने रहे, उस तसल्लुत की वजह से उनकी तहजीब शिकस्त रेख्त का शिकार हो गई। ये बहुत सारे असबाब हैं जो मुअर्रिखीन, नाक़िदीन और तज़िया नगार बयान करते हैं, लेकिन मैं एक बहुत ही मामूली सा वियन रखने वाला शख्स हूँ और तारीख का भी एक बहुत ही अदना तालिबे इल्म हूँ, सीरत का एक इंतहाई कमज़ोर तालिबे इल्म हूँ, लेकिन जब मैं सोचता हूँ, गौर करता हूँ, तो यकीन कीजिए मैं इसमें कोई किसी किस्म के यूँ समझिए कि मुबालगे से काम नहीं ले रहा हूँ, बल्कि वो बात कह रहा हूँ जो मेरा दिल कहता है कि जब तक मुसलमान अपने ओरिजिन के साथ, अपनी बुनियादों के साथ मरबूत रहे, उनका ताल्लुक कायम रहा, उस वक्त तक मुसलमान मुआशी, तहजीबी, सकाफती और सियासी तौर पर एक बुलंदो बाला मकाम पर फाइज रहे। इसलिए ये बात मैं कह रहा हूँ कि कौमें शिकस्त से या तहजीबी बदहाली से मैदान जंग में नहीं होती है, मैदान जंग में उनको शिकस्त नहीं होती है, नजरियात की शिकस्त होती है। नजरिया जब हारता है तो फिर तहजीब हारती है, नजरिया हारता है तो फिर मुआशी बदहाली आती है, नजरिया आता है तो सियासी अदम इस्तेहकाम आता है। मैं रूस की मिसाल आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं। रूस दुनिया की दूसरी बड़ी सुपर पावर थी और आपने देखा कि रूस टुकड़े टुकड़े हो गया। हमेशा मेरे जहन में और मेरे ख्याल में हर जी शऊर जहन में ये सवाल पैदा होता होगा कि रूस की जो फौजी और अददी कुव्वत थी, क्या उसमें कमी वाकई हो गई थी? वो तो जैसी थी वैसी उनके पास सिपाह मौजूद थी। क्या उनके एटम बम चुरा लिए गए थे? नहीं, वो भी उनके पास मौजूद था, असलहा उनके पास मौजूद था, अददी कुव्वत में कोई कमी नहीं आई थी। तो फिर रूस ने शिकस्त क्यों खाई? इसलिए कि मार्क्सिज्म ने शिकस्त खाई। रूस का नजरिया जिस पर रूस बेस करता था वो कमजोर था, और जब वो शिकस्त और रेख्त का शिकार हुआ तो इतना बड़ा मुल्क जो दूसरी सुपर पावर था उसको कदम जमाने के लिए जगह नहीं मिली और वो टूट फूट का शिकार हो गया। मुसलमान जब तक अपनी नजरियाती वाबस्तगी में गैर मुतजलजल रहे, उनका अपने आइडियल ज़ाते मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मजबूत और मुहकम ताल्लुक रहा, और इस पर किसी किस्म की मुसलमानों ने सौदाबाजी नहीं की और मुसलमानों ने तौहीद परस्ती पर कोई सौदाबाजी नहीं की। अपनी जबीन नियाज को उन्होंने खुदा के सामने झुकाया और अपने दिल को ज़ाते रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मजबूत रिश्ते और ताल्लुक के तौर पर जोड़ा, और अकीदा आखरत पर उनका यकीन मोहकम रहा कि हमने अपने आमाल के बारे में खुदा के सामने जवाबदेह होना है। तो उस वक्त तक मुसलमान सारी दुनिया पर छाए रहे और जिधर उठे और जिधर बढ़े कोई उनके कदम रोक नहीं सका है, इसलिए कि वो एक जहर की बहुत बड़ी खुराक मुंह में डाल देते थे लेकिन कहते थे इसका असर मुरतब नहीं हो सकता है जब तक कि अल्लाह को मंजूर नहीं होगा। जब अल्लाह पर उनका ये ईमान था, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बु, तो फिर अल्लाह उनके लिए काफी था। फिर फतह नुसरत, जब तक खालिद बिन वलीद जैसा शख्स उसकी टोपी में हुए मुबारक रहा,
اور اس کی قدر و منزلت اسی طرح مسلمانوں کے دلوں میں قائم رہی جدھر گئے فتح و نصرت کے جھنڈے گاڑتے چلے گئے. لیکن جب ہم نے سمجھا کہ ہم یہ اقوام کی صف میں عزت اور آبرو کے ساتھ کھڑے ہوں گے قرضے لے کر اور دوسروں کے دست نگر ہو کر اور ان کی دریوزہ گری کر کے اور دوسری اقوام کے ساتھ اس طرح کے تعلقات کہ اپنی تہذیب کو دوسروں کی تہذیب کے سامنے سجدہ ریز کر دیں گے اور اپنی جو ایمانی کمٹمنٹ ہے اس کا خیال کیے بغیر ہم دوسروں کے سامنے جھک جائیں گے تو پھر نتیجہ وہی نکلا جو آج میرے سامنے ہے, آپ کے سامنے ہے, امت مسلمہ کے سامنے ہے کہ آج 52 اسلامی ممالک ہیں لیکن ان 52 اسلامی ممالک کے بڑے بڑے ملک اور بڑی بڑی فوج اور بڑے بڑے تیل کے ذخائر اور سونے کے ذخائر ہونے کے باوجود آج نہ کہیں سیاسی استحکام ہے اور نہ کہیں تہذیب و ثقافت اسلامیہ کی عملداری ہے, اور معاشی طور پر بھی کچھ ہیں لیکن اس میں بھی آپ دیکھیے کہ ہمارا معاش بھی ہمارے تیل کے ذخائر ہوں یا سونے کے ذخائر ہوں وہ ہمارے جغرافیے میں ہونے کے باوجود ہمارے ہاتھوں میں نہیں ہے, ان پر قبضہ کسی اور کا ہے. تو ان تمام حالات کا اگر آپ ادراک کریں اور ان پر غور و خوض کریں اور ان کا تجزیہ اور تحلیل کریں تو بات پھر وہیں پہ جا کے نکلتی ہے کہ یہ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ ہمارے اندر نظریاتی استحکام مضبوط تر نہ ہو جائے, ہماری وہ عظمت اور وہ شوکت جو اس نظریاتی استحکام کے سبب ہمیں حاصل ہوئی تھی آئندہ بھی ہمیں نظریاتی استحکام کے سبب ہی حاصل ہوگی. اور اللہ پر ایمان, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان, یوم آخرت پر ایمان, یہ وہ بنیادیں ہیں جو مسلمانوں کو پھر پاؤں پر کھڑا کر سکتی ہے, مسلمانوں کو پھر جینے کا حوصلہ دے سکتی ہے. ایک دوسری بات جس کی طرف میں آپ کی وساطت سے اپنے سننے والوں کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے جو مراکز علمی ہیں ہم اس میں کوئی پیش رفت نہیں کر سکے. یہ علماء کی موجودگی میں میں ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ انگریز کے زمانے میں جب انگریز مغرب کے لوگ بر صغیر پر حکومت کر رہے تھے اس وقت حالات کی ضرورت اور تقاضے کے مطابق ایک نصاب تعلیم علماء نے ترتیب دیا تھا جو آج بھی درس نظامی کے نام سے مدارس میں مروج ہے, پڑھایا جا رہا ہے. آپ یقیناً اس سے واقف ہیں, میں آپ سے مخاطب نہیں اپنے سننے والوں سے مخاطب ہوں, یہ مخاطب ہوں یہاں اساتذہ کرام تشریف فرمائیں, لیکن مجھے امید ہے کہ آپ اس کی تائید فرمائیں گے کہ وہ نصاب بنایا گیا تھا اس وقت کہ جو حکمران طبقہ تھا وہ چاہتا تھا کہ مسلمانوں کے جو آئلی قوانین ہیں, مسلمانوں کے جو خاندانی معاملات ہیں, وہ ان کے مسلمان قضات, مسلمان مفتیان اور مسلمان علماء حل کریں, اور جو باقی ان کے ملکی سطح کے معاملات ہیں, ان کی سیاست ہے, ان کے باقی معاملات ہیں, ان کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے نہ رہنا چاہیے, وہ حکومت وقت کا کام ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے درس نظامی کا جو فوکس ہے وہ فقہ اسلامی پر تھا, اس لیے کہ جن مسائل کو وہ علماء کے ذریعے حل کروانا چاہتے تھے ان میں سے زیادہ تر کا تعلق فقہ اسلامی سے ہی تھا, تو زیادہ فوکس کیا گیا فقہ اسلامی پر. اور حیرت کی بات ہے کہ سیرت کی کوئی کتاب اس وقت درس نظامی میں داخل نہیں ہوئی, پورا ترجمہ قرآن درس نظامی میں داخل نہیں ہوا, اس لیے کہ اس وقت جو لوگ اس کو بنانے والے تھے وہ اس ضرورت کے تحت, محدود ضرورت کے تحت اس نصاب کو, اس نظام کو ترتیب دے رہے تھے.
लेकिन हमारी बदकिस्मती हुई कि मैं पाकिस्तान में जाना चाहता हूं कि पाकिस्तान, इसलिए कि वो हमारा एक गढ़ है और हम भी, और इस वक्त मेरी जो कम्युनिटी मुखातिब है और जो मुझे सुन रही है उसका, उसमें से भी बेशतर का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान से है। तो पाकिस्तान को बने हुए 65 साल गुजर गए, 65 साल में हम उस निजाम में और उस निसाब में कोई खातिर खा तब्दीली नहीं ला सके। जरूरत थी कि हम उस वक्त जिस तकाजे के मुताबिक निजाम और निसाब तरतीब पाया था, आज के वक्त के तकाजे के मुताबिक इस निजाम और निसाब को असर नौ मुरतब किया जाता, जो वक्त के चैलेंजेस का मुकाबला करता। और फिर हकूमती सतह पर तो बिल्कुल तवज्जो ही नहीं हुई, वहां पे एक दोहरा निजाम तालीम हो गया, एक निजाम तालीम जो मदारिस के सपुर्द हुआ, दूसरा निजाम तालीम जो गवर्नमेंट के स्कूलों कॉलेजों, और फिर अब प्राइवेट स्कूल और कॉलेज आ गए जिनमें हर गली में छः छः निसाब पढ़ाए जाते हैं, कहीं ऑक्सफोर्ड का है तो कहीं कैम्ब्रिज का है, कहीं अंग्रेजी बरतानिया की है तो कहीं अंग्रेजी अमरीका की है। तो मुख्तलिफ लहजे, मुख्तलिफ अंदाज, मुख्तलिफ असालीब वो मुरव्वज होते चले गए और ये खलीज वसी से वसी तर होती चली गई और पाकिस्तानी कम्युनिटी दो हिस्सों में मुनकसिम होती चली गई, एक बाबुओं का तबका पैदा हो गया और दूसरा उलमा का तबका पैदा हो गया। वो जो निसाब पढ़ा रहे थे उसने जो मकसूद था उनका वो हासिल किया, बड़े अच्छे ब्यूरोक्रेट पैदा हुए, बड़े अच्छे अंग्रेजीदान पैदा हुए, बड़े अच्छे हकूमत के कलपुर्जे वहां से पैदा हुए, वही पैदा करना चाहते थे वो पैदा हो गए। मदारिस ने उलमा पैदा किए, फकी पैदा किए, बहुत अच्छे मुदर्रिस पैदा किए, लेकिन जिस बात की जरूरत थी कि ये एक ऐसा मरबूत निजाम तालीम होता जिसमें दीन भी होता जिसमें दुनिया भी होती, उसमें से फारिग तहसील होने वाला वो ब्यूरोक्रेट भी बन सकता था, वो सूफी भी बन सकता था, वो किसी खानकाह का मसनद नशीन भी हो सकता था, वो डॉक्टर भी हो सकता था, इंजीनियर भी हो सकता था, लेकिन दीनी तौर पर भी वो खुद कफील हो सकता था। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, पूरी मुस्लिम दुनिया में, पूरी मुस्लिम दुनिया इस इल्मी बेरपदगी का शिकार है। मेरे ख्याल में आज के दौर में मुसलमान उलमा को और जी शऊर तबके को इस जानिब मुतवज्जे होना चाहिए कि हमारे नसाब तालीम और निज़ाम तालीम को एक ऐसा मरबूत निज़ाम की शक्ल देनी चाहिए कि हमारे बच्चे जब वहाँ से फारिग तहसील हों तो वो दीन और दुनिया का एक हसीन इम्तिजाज बनकर सामने आए। मैं जिस यूनिवर्सिटी में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा हूँ, ये OIC ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के करारदाद के तहत, कि जिस करारदाद में कहा गया था कि दुनिया इस्लाम में 5 ऐसी यूनिवर्सिटियाँ कायम की जाएं कि जिनमें दीन और दुनियावी तालीम दोनों को यकजा करके पढ़ाया जाए, उन 5 यूनिवर्सिटियों में से ये एक यूनिवर्सिटी है और उसमें ये कोशिश की जा रही है कि ये एक ऐसा आमेजा हो जिसमें मुरव्वजा जो दुनिया के उलूम हैं, जिसमें टेक्नोलॉजी है, जिसमें कंप्यूटर है, जिसमें इंजीनियरिंग है, जिसमें बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, ये तमाम शोबे भी पढ़ाए जाएं, साथ उसूलुद्दीन पढ़ाया जाए, साथ अरबी पढ़ाई जाए, साथ इस्लामिक स्टडीज पढ़ाई जाए, तकाबुल अदियान पढ़ाया जाए और ये एक यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ाया जाए और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन करने वाले और इंजीनियरिंग करने वाले और कंप्यूटर साइंस करने वाले तलबा में भी दीनी शऊर पैदा किया जाए और मुबादियात दीन से उनको वाकिफ व आगाह किया जाए। इस तरह के तजुर्बात सरकारी सतह पर भी अब होने शुरू हुए हैं और प्राइवेट सतह पर भी होने शुरू हुए। मैं एक बात यहाँ खास तौर पर इफ्तिखार के साथ कहना चाहता हूँ, वो ये कि ये बात मैंने कई जगहों पे कही है कि आम तौर पर ये गिला रहता है उलमा से, शिकवा रहता है उलमा से, लेकिन मैं समझता हूँ कि उलमा ने वक्त के चैलेंज को कबूल किया सही। और उसका मुकाबला करने के लिए अपने आप को मुस्तैद किया है।
مثال کے طور پر میں پاکستان کی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ وہاں پہ جو علماء عمر کی اس سطح پہ چلے گئے تھے کہ اب انگریزی سیکھ سکتے یا اب اس طرف رغبت نہیں ہے تو انہوں نے اپنی اولادوں کو انگریزی سکھائی, اپنی اولادوں کو انجینئرنگ پڑھائی, ان کو کمپیوٹر پڑھایا. کون سا عالم دین ہے اب جس کا بیٹا کمپیوٹر نہیں جانتا ہے؟ لیکن میں نے وہاں یہ کہا تھا ایک بہت بڑے جلسے میں کہ حضرات علماء نے تو اس چیلنج کو قبول کیا ہے, لیکن کیا ہمارے ہر گلی میں کھلنے والے انگلش میڈیم سکولوں نے بھی وقت کے اس چیلنج کو قبول کرتے ہوئے اپنے نصاب میں دین کو شامل کیا ہے؟ نہیں کیا ہے. اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ خلیج پھر وہیں کی وہیں موجود ہے. ضرورت ہے اس بات کی کہ دونوں آگے بڑھیں اور ایک حسین امتزاج پیدا کریں اور کردار سازی کے عمل سے مسلمان بچے کو گزاریں. میں جو ایک تیسری بات آپ کی سے اپنے سننے والوں کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کوئی ہمارے خاص طور پر پاکستان میں اور امت مسلمہ میں بالعموم جو بات کہی جا رہی ہے کہ یہ بحران ہے, یہ بحران ہے, یہ بحران ہے, یہ بحران ہے, ان تمام بحرانوں کی گہرائی اور گیرائی میں جا کر دیکھا جائے اور ان کا تجزیہ اور تحلیل کی جائے تو سب سے بڑا بحران جس کی وجہ سے یہ بحران پیدا ہوتے ہیں وہ اخلاقی بحران ہے. اخلاقی بحران, اس اخلاقی بحران کو دور کرنے کے لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ اپنی نسل نو کی تشکیل سیرت کی جائے, ان کی کریکٹر بلڈنگ کی جائے, ان کی تشکیل کردار کی جائے. ہم سب کے آقا و مولا حضور سید الرسل خاتم الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فداہ روحی ابی و امی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو سب سے بڑا ایک ایسا کارنامہ جو تاریخ میں کہیں اور نظر نہیں آتا وہ یہی ہے, تشکیل سیرت کا. تشکیل سیرت کا لوگ کہتے ہیں اور بات درست بھی ہے, سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی کتاب نہیں لکھی ہے, لیکن میں اکثر کہتا ہوں کہ کسی نے ایک لکھی, کسی نے دو لکھی, کسی نے دس لکھی, پندرہ لکھی, سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے تو 1.5 لاکھ کتابیں لکھی. یہ سارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, یہ محمد الرسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصنیفات ہی تو ہیں. ہر ایک کی زندگی کا کتاب زندگی کا ورق یہ سرکار کا ہی تو لکھا ہوا ہے. سیدنا صدیق اکبر کی جو حیات مقدسہ ہے اس کا ایک ایک لفظ کس نے لکھا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی کتاب زندگی اور وہ ان کا تدبر اور ان کا وہ فہم اور ان کی وہ فراست کہ آج بھی مغرب والے عمر لاز کہہ کے حضرت سیدنا فاروق اعظم کے قانون کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں, تو وہ کس کا لکھا ہوا قانون ہے؟ وہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی تو حضرت عمر کی کتاب زندگی پر تصنیف فرمایا تھا. یہی باقی جید صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جماعت ہے کہ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ترجمان ہیں, جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے لکھے ہوئے ان مٹ نقوش اور ان مٹ حروف ہیں جو قیامت تک اسی طرح جگمگاتے رہیں گے اور ان کی تابناکی میں کسی قسم کی کسی زمانے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی. تو یہ چند بنیادی باتیں تھیں جو میں آپ کے توسط سے اپنے سننے والوں کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا تھا. انشاءاللہ یہ جید علماء کرام, میں تو ان کے سامنے بہت ہی ادنا سا ایک شاگرد کی حیثیت سے بیٹھا ہوں. یہ ان کی عظمت ہے کہ انہوں نے مجھے درمیان کی کرسی پر بٹھایا ہوا ہے, ورنہ میں اس لائق نہیں ہوں. تو بات شروع ہوگی تو انشاءاللہ چلتی چلی جائے گی. جی قبلہ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, بہت نوازش آپ نے جو مضمون اور جس سبجیکٹ پہ ناظرین کرام ڈاکٹر صاحب نے گفتگو کی. میں سمجھتا ہوں کہ وقت کا تقاضا بھی ہے اور آج 23 مارچ کے حوالے سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب ڈاکٹر صاحب نے ٹاپک بھی چنا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے ایک لفظ استعمال کیا کہ مسلمان جب تک بنیاد سے وابستہ رہے, تو ایک پھر اصطلاح ہے کہ بنیاد پرست ہیں یہ, تو اس کو آپ کس طرح جسٹیفائی کریں گے؟ دیکھیے جی, گزارش یہ ہے کہ اچھی بات ہے, ہمیشہ کہتا ہوں جی کہ عام طور پر لوگوں کو کہتے ہیں لک فارورڈ,
आगे देखें। सही, मैं हमेशा कहता हूं, मैं अपने स्टूडेंट्स से भी कहता हूं, सही, अपने मिलने वालों से भी कहता हूं कि लुक फॉरवर्ड कहने वाले वो हैं जिनके लिए रोशनी आगे है, तुम पीछे देखो, तुम्हारे लिए रोशनी आगे नहीं है, तुम्हारे लिए रोशनी पीछे, तुम्हारे लिए जो मीनारा हाई नूर है वो पीछे है, तुम्हारे लिए मीनारा नूर हजरत रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर उमर है, उस्मान अली है, तो उधर जाके देखो वहां से रोशनी मिलेगी और उस रोशनी से मुस्तनीर होकर अपनी राहों को चमकाओ। और बुनियाद परस्ती हमारा इफ्तखार है। इकबाल ने एक शेर कहा था, अगर आप इजाजत दें तो आपकी नजर करूं कि सनूबर बाग में आजाद भी है पाबगिल भी है, सनूबर बाग में आजाद भी है पाबगिल भी है, इन्हीं पाबंदियों में रहकर आजादी की खू कर ले। अगर सनूबर कितना ऊंचा दरख्त होता है लेकिन अगर उसकी जड़ें जमीन के साथ पेवस्त न रहें तो ना उसका कद रहता है, ना उसकी कामत रहती है और ना उसकी वो सब्जाजारी रहती है। उसकी सब्जाजारी हो, उसमें जान हो, उसकी कद, उसकी कामत, मरहूने मिन्नत है इस बात की कि उसकी जड़ें अपनी जमीन में पेवस्त हैं। अगर कोई कौम अपने माजी से रिश्ता तोड़ दे तो फिर कभी मुस्तकबिल को ताबीर नहीं कर सकती। तो बुनियाद परस्ती इस एतबार से कि हम 1500 साल पहले नाजिल होने वाली किताब के साथ वाबस्ता हैं और 1500 साल पहले आने वाले पैगंबर आज़म व आखिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वाबस्ता हैं, हमारे लिए बायस इज्जत व इफ्तिखार है। जी नाज़रीन कराम, भी उलमाए कराम भी शरीक गुफ्तगू होंगे और डॉक्टर साहब हमारे लिए सरमाया हैं और हकीकतन सरमाया है कि जिनकी सारी ज़िंदगी तदरीस में गुजरी है और फिर एक ख़ास जो इनकी शख्सियत का पहलू है कि खानकाह से भी ताल्लुक़ है और माजी में, जैसा डॉक्टर साहब ने बहुत खूब कहा कि औरों के लिए शायद तरक्की के रास्ते, वो मुस्तकबिल की तरफ उनको अब कोई नया रास्ता ढूंढना पड़े, लेकिन हम वो हैं कि जिन्हें लौट के जाना है गुम्बद खजरा की तरफ और कूफा के चबूतरे पर बैठने वाली वो हस्तियाँ जिन्होंने निगाह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाम पिए और वो आज मीनार नूर भी हैं और एक एक फ़र्द अपनी जगह एक ऐसी जो है वो शख्सियत है कि जिनसे आज हम रहनुमाई हासिल कर रहे हैं। मज़ीद आगे डॉक्टर साहब ने जो बुनियादी बात कही है कि जब नज़रिया कमज़ोर होता है तो कौमें कमज़ोर होती हैं और कौमें हारती हैं और नज़रिए का जो मरकज़ो महवर है वो दरअसल जो डॉक्टर साहब ने फरमाया और अहले इल्म इसी तरफ जो है उनकी निगाह है कि वो है ज़ात मुस्तफ़ा सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बकौल इकबाल के ज़िक्र व फ़िक्र व इल्म व इरफ़ानम तुई कश्ती व दरिया व तूफ़ानम तुई। तो हमारी जो तवज्जो का मरकज़ है वो ज़ात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डॉक्टर साहब, मैं आपका तारुफ़ जो है वो पढ़ रहा था, आपने स्पेन की आपका सब्जेक्ट सीरत तारीख और फिर सिविलाइजेशन के हवाले से थोड़ा सा चलते हैं, चूँकि माजी में स्पेन यूरोप का हिस्सा है जी जी। तो मैं चाहूँगा कि स्पेन के अंदर जब मुसलमान आबाद हुए और फिर दुनिया ने वहाँ से रोशनी और यूरोप ने रोशनी हासिल की, तो आपने इब्तदाई गुफ्तगू में कहा कि उरूज के भी इसबाब होते हैं और जवाल के भी इसबाब होते हैं, तो मैं चाहूँगा कि स्पेन के तनाजुर में ज़रा हमारे देखिए जी। स्पेन में आप दाखिल हुए, किश्तियाँ जला के दाखिल हुए जी, और फिर आपने वहाँ फतो नुसरत के झंडे गाड़े और अपनी तहजीबी और सकाफती बरतरी और उस के जो खालो खद हैं वो स्पेन में आज भी मुसलमान कौम की इज्जत और अजमत के निशान के तौर पर वहाँ पे मौजूद हैं। लेकिन फिर वही बात कि जो जो अपनी सकाफत से, अपनी तहजीब से और अपने दीन की मुबादियात से रिश्ता कमज़ोर होता चला गया, तो एक तरफ आप दाखिल होते हुए नजर आते हैं और दूसरी तरफ अबू अब्दुल्ला फिर रोता हुआ स्पेन को छोड़ता हुआ नजर आता है। तो वो जो गुजारिशात मैंने शुरू में की थी, अगर आप स्पेन की पूरी तारीख को पढ़ें तो उसमें फिर आपको जगह जगह इसी तरह के खला नजर आते हैं, जगह जगह इसी तरह की कमजोरियां
आपको नजर आती हैं जो दीमक की तरह फिर कौमों को चाटती हैं, और फिर बिल आखिर वो कौम जो फतो नसरत के झंडे गाड़ती है उसी का बादशाह रोता हुआ उस मुल्क को छोड़ता हुआ फिर नजर आता है। मैं चलूँगा लामा सादिक ज़िया साहब की तरफ। डॉक्टर साहब ने माशाल्लाह, मैं समझता हूँ कि इस वक्त ज़रूरत भी थी इस तरह की गुफ्तगू की, और आपने निशानदही भी की और इलाज के हवाले से भी आपने, लेकिन हम चाहेंगे कि डॉक्टर साहब इसको मज़ीद ज़रा जो है वो फैलाएँगे। आप इस हवाले से डॉक्टर साहब से, डॉक्टर साहब ने बहुत पुरमग्स और इंतहाई आज की जो वक्त की ज़रूरत है उसकी नब्ज़ पर हाथ रखा है, तो आपकी गुफ्तगू के दौरान मेरे जहन में एक सवाल आ रहा था कि जो मर्ज़ की तशखीस की है वो बहुत खूबसूरत और एक माहिर नब्बास और एक माहिराना आपने तशखीस फरमाई है कि उम्मत मुसलमा में जो आज अफरा तफरी जहनी इंतशार है वो तो बहुत वाजिया महसूस हो रहा है कि निज़ाम है तालीम असल सबब ये है कि मुख्तलिफ निज़ाम है तालीम मुरव्वज हैं और जिसकी वजह से ये सारा इंतशार है। बाज़ लोग मगरब से बिल्कुल नाआशना हैं, मगरबी उलूम से बिल्कुल उन्हें अता पता नहीं है, और बाज़ वो लोग हैं कि जो मगरब के ज़हने ग़ुलाम बन चुके हैं, ये भी एक हकीकत है। तो गुजारिश ये है कि ये जो बहुत बड़ा फ़र्क है इस फ़र्क को अफराद तो इस फ़र्क को ख़त्म नहीं कर सकते, ये अफराद के बस की बात नहीं है। डॉक्टर साहब से गुजारिश ये है कि वो क्या इलाज तजवीज़ करते हैं कि इसके इलाज क्या है। गुजारिश ये है जी कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस ने इस तरफ एक मूव किया और उसके नतीजे में इंडोनेशिया में यूनिवर्सिटी बनी, सूडान में बनी और पाकिस्तान में भी ये यूनिवर्सिटी मारज़ वजूद में आई, कायम हो गई अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अला ज़ालिक। इस वक्त तो एक बड़ी अब अफरा तफरी की कैफियत है पूरी मुस्लिम दुनिया में, लेकिन अब वो ज़माना नहीं रहा है कि कोई कम्युनिकेशन गैप है। आज तो सारी दुनिया सुकड़ कर एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है, इसलिए मुस्लिम ज़ुअमा वो मुख्तलिफ खित्तों में रहने वाले और ये इल्मी तहरीकात पर और तदरीसी माहरीन काफिरून कोई पसंद करे या ना करे, इस दीन ने बहरहाल गालिब आकर रहना है, इसकी तहजीब ने गालिब आना है, इसकी सकाफत ने गालिब आना है और मोहम्मद रसूलुल्लाह का आलम हर सू लहराना है। नाज़रीन कराम, गुफ्तगू जारी रहेगी। आज हमारी खुशकिस्मती मुफक्कर मिल्लत हज़रत अल्लामा पीर डॉक्टर साजिदुर रहमान हमारे दरमियान मौजूद हैं। इंशाल्लाह ताला आपके सवालात होंगे और किबला डॉक्टर साहब जवाबात इरशाद फरमाएंगे। मुख्तसर सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जो है वो सिलसिला कलाम जारी रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। नाज़रीन इकराम, आज तकबीर स्पेशल में मुमताज़ इल्मी शख्सियत, एक खानकाह के सजादा नशीन और इल्मी मैदान में एक जाना पहचाना नाम अल्लामा पीर डॉक्टर साजिदुर रहमान साहिब तशरीफ़ फरमाए। हमारे पैनल में ब्रेक के दौरान अल्लामा मोहम्मद इंसियालवी साहब तशरीफ़ लाए हैं, हम आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले अल्लामा सादिक ज़िया साहब ने सवाल किया था और किबला डॉक्टर साहब ने उसका जवाब दिया। अल्लामा साहब कोई मज़ीद आप माइक, फिर अल्लामा सियालवी साहब की तरफ और शाह साहब की तरफ चलते। मेरा एक सवाल डॉक्टर साहब से ये है कि आप जिस यूनिवर्सिटी के आप माशाल्लाह के इंतहाई ज़िम्मेदार हैं उसकी जो खिदमात और उसके जो तलबा हैं, चूँकि आपने
امتزاج کی بات کی ہے کہ جہاں دنیاوی علوم اور دینی علوم آپس میں وہ مل کر وہ ایک مکمل انسان اور ایک مکمل مسلمان بنائے, تو ان کی جو اس وقت تک یونیورسٹی کی خدمات ہیں اس اصطلاح میں, اور ان کے طلباء جن جن فیلڈ میں کام کر رہے ہیں, اگر آپ تھوڑا سا اس کے بارے میں فرمائیں تو بہت مہربانی ہوگی. بہت شکریہ حضرت مولانا. گزارش ہے جی کہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی 1985 میں قائم ہوئی تھی, ابھی اس کو 25 سال کم و بیش مکمل ہو گئے. اسلامک یونیورسٹی جب بنی تھی تو اس وقت پاکستان میں اس بات کا بہت زیادہ شہرہ تھا کہ ہمارا عدالتی نظام اسلامی قضاء کے عین مطابق ہوگا, اور اسی تقاضے کو پورا کرنے کے لیے اس وقت جو سب سے پہلی کلاس شروع کی گئی تھی وہ شریعہ اینڈ لا کی تھی, اور فیکلٹی آف شریعہ اینڈ لا قائم کی گئی تھی, جس میں شریعت اور مروجہ قانون جو پاکستان میں چل رہا ہے وہ دونوں پڑھائے جاتے تھے. ایل ایل بی بھی کرائی جاتی تھی, ساتھ شریع قانون بھی پڑھایا جاتا تھا, اور اس کے ساتھ علوم اسلامیہ کی فیکلٹی قائم کی گئی تھی, اور وہ الازہر کی پیٹرن پہ اسے اصول الدین کا نام دیا گیا تھا, اور ساتھ عربی زبان کے لیے الگ شعبہ قائم ہوا تھا. یہ تین بنیادی اس وقت فیکلٹیز تھیں جن سے اسلامک یونیورسٹی کا, انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کا آغاز ہوا تھا. میں بڑے بجا طور پر فخر کے ساتھ آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے جو لا گریجویٹس ہیں وہ اس وقت تقریباً ملک کے کم و بیش عدالتی نظام میں ایک بہت بڑی تعداد کے ساتھ داخل ہو چکے ہیں. اور عدالتی نظام جب میں کہتا ہوں تو پہلے نمبر پر اس میں جوڈیشری ہے. ہمارے یونیورسٹی کے گریجویٹس سول جج سے لے کر سیشن جج, اور اب وہ جو سیشن جج ہیں وہ ترقی کر کے ہائی کورٹ کے ججز تک وہ بڑی تعداد میں پہنچ چکے ہیں, الحمدللہ ثم الحمدللہ علی ذلک. اسی طرح میں نے خود جو اندازہ کیا اور اس پر تحدیث نعمت پر کے طور پر کہہ رہا ہوں کہ یہ تجربہ بہت کامیاب رہا کہ ہماری جو انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی ہے اس میں جو پڑھائی کی زبان ہے, تدریس کی زبان ہے, وہ عربی ہے اور انگریزی ہے. دو زبانوں میں تدریس کی جاتی ہے, عربی میں اور انگریزی میں. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہاں کے فارغ التحصیل طلبہ الحمدللہ عربی اور انگریزی میں بہت رواں ہیں, اور کمپیریٹیولی کوئی دوسری یونیورسٹی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے. الحمدللہ یہ بہت ہی فخریہ بات ہے. آپ نے دیکھا ہوگا, آپ خود صاحب علم و فضل شخصیت ہیں, کہ ہماری دیگر یونیورسٹیوں میں کوئی تنقیص مقصود نہیں ہے, یعنی ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے کہ وہاں عربی زبان میں ایم اے یا پی ایچ ڈی کرنے والا طالب علم بھی جو تھیسس لکھتا تھا وہ اردو زبان میں لکھتا تھا, لیکن اسلامک یونیورسٹی میں ایم اے کرنے والا ہو یا پی ایچ ڈی کرنے والا ہو, وہ اسلامک اسٹڈیز میں جب ایم اے کرتا ہے یا عربی میں کرتا ہے تو وہ 200-250 صفحے کا جو تھیسس ہے وہ اسے عربی زبان میں ہی لکھنا ہوتا ہے. تو اس اعتبار سے ان 25 سالوں میں یونیورسٹی نے انتہائی قابل قدر ترقی کی ہے, اور اس کے گریجویٹس نے ملک بھر کی یونیورسٹیوں میں, اور پھر دیکھا یہ جاتا ہے جی کہ جہاں مختلف شعبوں میں ملازمت وغیرہ ہوتی ہے اس میں کسی یونیورسٹی کے فارغ التحصیل کی کتنی کھپت ہے, تو الحمدللہ جہاں بھی کمپٹیشن میں اسلامک یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس جاتے ہیں وہ کمپیٹ کرتے ہیں اور میرٹ کی بنیاد پر ملازمتیں بھی حاصل کر رہے ہیں اور یونیورسٹی کا نام بھی روشن کر رہے ہیں. بہت شکریہ. ناظرین کرام, اگر آپ سوال کرنا چاہیں تو اس وقت سکرین پر ٹیلی فون نمبر جو ہے وہ
आ चुका है, आप कॉल कर सकते हैं, अपना सवाल आज के मौजू के मुताबिक आप अपना सवाल जो है वो पेश कर सकते हैं। आज की गुफ्तगू में नाज़रीन कराम डॉक्टर साहब ने तीन बातों पर कलाम फरमाया। एक तो उन्होंने फरमाया कि नज़रिया अगर मजबूत है, मुस्तहकम है, तो कौमें कायम रहती हैं, और अगर नज़रियाती तौर पर कोई कौम शिकस्त का शिकार हो जाती है तो फिर उसकी सरहदें भी बाकी नहीं रहती, इस्तेहकाम भी बाकी नहीं रहता। इसी तरह डॉक्टर साहब किबला ने मराकज़ इल्मी जो इस वक्त पाकिस्तान में है या पूरी मिल्लत इस्लामिया में जो कायम है, उन पर भी आपने कलाम फरमाया कि ज़रूरत इस अमर की है कि उनके निसाब के अंदर मौजूदा दौर के तकाज़ों के मुताबिक जो है वो मज़ीद जो है उसमें एडिशन होना चाहिए ताकि वो वक्त की जो नज़ाकत है उसको संभाला जाए। तीसरी बात किबला, डॉक्टर साहब ने अखलाकी बहरान का जिक्र किया। पाकिस्तान और दीगर ममालिक में आप देख रहे हैं कि बहरान का जो है वो इस वक्त हुकूमतें और आवाम शिकार हैं, मुआशी बहरान है, सियासी बहरान है, अदम इस्तेहकाम है। उसकी बुनियाद जो डॉक्टर साहब ने बयान फरमाई वो अखलाकी बहरान है। अखलाकियात को परवान चढ़ाना, अपनी सीरत को जो है वो तश्कील देना, यही काम अंबियाए किराम ने तज़किया नफ्स फरमाया, और सैयदुल मुरसलीन रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना तआरुफ़ फरमाया, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, अपने आप को मुअल्लिम के तौर पर तआरुफ़ फरमाया। खानका का बहुत बड़ा किरदार रहा है और है भी। इस हवाले से अब डॉक्टर साहब की तरफ भी चलेंगे और अलामा सियालवी साहब और अलामा सैयद फारूक शाह साहब और दीगर उलमाए कराम तशरीफ़ फरमा है। इससे पहले कि मज़ीद हम इस पर गुफ्तगू करें और डॉक्टर साहब से अर्ज़ करें कि वो मज़ीद वजाहत फरमाएं, हमारे साथ कुछ कॉलर्स हैं। आज के टॉपिक के हवाले से मैंने अर्ज़ कर दिया कि तीन गोशों पर तीन जेतों से डॉक्टर साहब ने गुफ्तगू की है, तो मैं चाहूँगा कि जो हमारे कॉलर्स हैं जो कॉल करें वो आज के इस टॉपिक के हवाले से अपने सवाल को महदूद रखें, तो मैं उनकी कॉल लूँगा। अगर इससे हट के, चूँकि हमारे दीगर प्रोग्राम्स भी होते हैं, तो अगर आपने कोई उस सब्जेक्ट के हवाले से कोई सवाल करना हो तो वो सवाल हम उस प्रोग्राम में लेंगे। देखते हैं आज हमारे साथ आज के प्रोग्राम के पहले कॉलर कौन है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अलामा साहब जी, कौन मेरे भाई? अलामा साहब नवीद बात कर रहा हूँ पेरिस से। नवीद। वालेकुम सलाम अलामा साहब जी। नवीद नबील नबील बात कर रहा हूँ पेरिस से। जी नबील भाई, डॉक्टर साहब से मेरा सवाल है कि जो बुनियाद परस्ती है इसे किस तरह खत्म किया जाए, क्योंकि जो हमारे स्पेशली जो हमारा मुल्क है इसमें 72 के करीब जो है वो मसलिक हैं, उनको कैसे मतलब हम इकट्ठा करें और कैसे ये चीज खत्म करें। जी ठीक है जी, नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। जी अपना तारुफ करवाइएगा जनाब जी। मेरा नाम अरशद अंजम है जी, मैं नॉटिंघम से कॉल करता हूँ जनाब जी। तो मैं आना ही हूँ इस वक्त। हेलो हेलो जी, अस्सलाम जी, आप लाइव हैं, अरशद अंजम साहब नॉटिंघम से आपने कॉल की है, सवाल कीजिए अपना, डॉक्टर साहब समाप्त कर रहे हैं जी। सबसे पहले तो गुजारिश है कि जनाब डॉक्टर लामा साजिद रहमान साहब पीर तरीकत अस्ताना आलिया बगाश शरीफ की आमद पर मैं तहदिल से खुश आमदेद कहता हूँ, और मेरी तरफ से बाकी तमाम उलमा इस्लाम समेत डॉक्टर साहब को अस्सलाम वालेकुम। सलाम अस्सलाम। डॉक्टर साहब मेरा तल्लुक अय्यूबाबाद दीना से, आप माशाल्लाह बखूबी तारफ रखते हैं, तो मेरी गुजारिश ये है कि कुछ अर्सा पहले मैं पाकिस्तान में जाने का मुझे इत्तफाक हुआ, तो जो वहां मैंने महसूस किया हमारे कल्चर में अदम बर्दाश्त पैदा हो चुकी है। हेलो जी जी, आपकी आवाज आ रही है। तो मेरी गुजारिश है डॉक्टर साहब से कि आप अपनी दीनी सूझबूझ से हमें क्या तजवीज फरमाएंगे कि हमारे माशरे में जो ये रुझान
जोर पकड़ रहा है, तो इसमें कम अज कम हम एक दूसरे के वजूद को बर्दाश्त कर सकें। ठीक, बस यही मेरा सवाल है आपसे जी। बहुत शुक्रिया जी, सवाल आपका जी अर्शद साहब समझ आ गए, इंशाल्लाह ताला डॉक्टर साहब जो है वो जवाब देंगे। नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। हुजूर शाह साहब, मैं आपको सबसे पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ जी। बहुत शुक्रिया। तीन मेरे सवाल हैं जी। जैसा कि हुजूर की बड़ा आरंभ कौमी शोहरत रखने वाले साहबजादा साजिद रहमान साहब ने जैसा अपनी यूनिवर्सिटी की कारकर्दगी और उसका काम जो जाहिर किया है, जो मेरिट पर बताया है, क्या आप सुनते हैं कि बकाया जो यूनिवर्सिटियां हैं मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में, वहां तक यही तालीमी निजाम पहुंचने का कोई निजाम हो सकता है, या आप किस तरह देखते हैं? और जो खुलफा राशिदीन का बैन अल-कौमी सतह का जो हाई कमान का जो कानून है, उसकी आप ये तो यूनिवर्सिटी की जो थोड़ी बहुत वर्क का जो काम किया वो तो बताया, क्या इस पे जो पाकिस्तान के अंदरूनी तौर पर जो हाई किस्म हाई फाइल पर लोग काम करते हैं, वो भी इन कानून को नाफज करने में आपकी और हुकूमत पाकिस्तान को तावन करेगी? अगर करेगी तो कौन कौन से तरीके हैं जो हुकूमत अपने बैन अल-कौमी सतह के जो लोग हैं उनमें ऐसे लोगों को ले जाने के लिए? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खुसूसी तौर पर फरमाएंगे जी। बहुत शुक्रिया एम खान साहब ब्रेडफोर्ड से आपने सवालात की, इंशाल्लाह ताला डॉक्टर साहब इंशाल्लाह जवाब इरशाद फरमाएंगे जी। नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम और प्यार भरा मुबारकबाद जी। पाकिस्तान त्रेई मार जी जी, खैर मुबारक। अपना नाम बताइएगा मेरे भाई। अमीर अफजल नाम है मेरा। अमीर अफजल जी जी जी, कहाँ से बोल रहे हैं? न्यूकासल से। न्यूकासल जी, अमीर साहब सवाल क्या आपका? सवाल मेरा ये है कि हम डॉक्टर साहब से सवाल करते हैं कि हमारे मुल्क में अफरा तफरी है, पूरी दुनिया की मुसलमान कंट्री में अफरा तफरी है, तो खास करके हमारे पाकिस्तान में 19 करोड़ आवाम जो है उसमें से 200-400 आदमी जो है वो ईमानदार खड़ा कर सकते हैं, क्यों नहीं हमारे अच्छे जो लोग हैं वो जो चेक बैलेंस रखें सारे अदारों पर? ये मेरा पहला सवाल है कि 200-400 आदमी ईमानदार जानदार हो जो गए सब अदारों पे ईमानदारी से काम ले। और दूसरा सवाल है कि पाकिस्तान अपन मुसलमान कंट्रियां जितनी भी हैं वो एक फॉर्म बनाकर एक दूसरे का सवाल जो है उसका बेहतरीन हल जो निकाल सकते हैं वो क्यों नहीं निकाल रहे? तीसरा सवाल छोटा सा और है, वो हम बाद में करेंगे, चलो इसके जवाब दे देना जी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। चले दो पे आपने इत्तेफाक किया जी जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। कौन भाई जी? मोहम्मद अखलाक बोल रहा हूँ। मोहम्मद अखलाक साहब कहाँ से? बर्मिंघम से जी। बर्मिंघम से जी, अखलाक साहब जी, अजहर साहब की खिदमत में सलाम करता हूँ। सलाम रहमतुल्लाह जी। अखलाक साहब, अजहर साहब सुन रहे हैं, सवाल कीजिए। मेरा सवाल ये है कि यहाँ उलमाए किराम जो है ना वो अवाम को और सलूक और इत्तेफाक और इताअत का दर्स देते हैं, जो आज के दौर का अलमिया है मेरी नजर में कि उलमाए किराम में आपस में इत्तेफाक खाल खाल नजर आता है। ठीक है, उसका क्या हल तजवीज फरमाएंगे? ठीक है, नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। कौन भाई? मैं नासिर भाई हूँ। मैं बस सलाम साहबजादा साहब को सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। किस शहर से बोल रहे हैं नासिर भाई? जी मैं हैलिफैक्स से बोल रहा हूँ जी। ठीक है जी, बस सलाम देने के लिए फोन किया था। बहुत शुक्रिया जी। नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन भाई? मैं इफ्तिखार बात कर रहा हूँ। आप सबको बहुत बहुत सलाम। इफ्तिखार साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी जिलिंगम से। जी अच्छा, सवाल यह वजन के हमारी जो
मस्जिद है उधर इमाम कहते तो हैं वो सुन्नी है लेकिन जी बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब, ये इंशाल्लाह ताला किसी और मौके पर जो आपका पर्सनल मस्जिद का मामला तो इंशाल्लाह ताला वो हम बाद में जो है इस पर डिस्कस कर लेंगे। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। एक दो कॉल्स और लेते हैं फिर कॉल्स रोक दीजिएगा ताकि इस पर भी कलाम किया जाए और दीगर उलमा इकराम भी डॉक्टर साहब से बात कर सके। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कौन मेरे भाई, अपना तारुफ करवाइएगा। जी सर्वर बोल रहा हूँ जी, मैनचेस्टर से। सर्वर जी, सर्वर मैनचेस्टर से बोल रहा हूँ। जी जी, मेरा सवाल डॉक्टर साहब से ये है कि निजाम तालीम चेंज करने से तब्दीली आएगी या निसाब तालीम चेंज करने से, तो और क्या हमारे मुल्क के मदारस में निजाम तालीम और निसाब तालीम दोनों आइडियल है? ठीक, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। जी सवालात की तरफ चले, आखिरी कॉल दे दीजिए फिर उस